हाँ भाइयों, ये हमारा दूसरा भजन आ रहा है प्रशांत कैसेट कंपनी की तरफ से। आइए देखते हैं। कि क्यों मन बंदे करे गुमान और कोई न आए तेरे काम, और अजब तमाशे हैं इस दुनिया के। अरे अजब तमाशे हैं इसी दुनिया के। माली है तू बगिया का, बगिया किसी और ने बनाई। तू फूल है उस डलिया का, जाए एक दिन कुमिलाई। जिसने प्रभु की महिमा गाई, हरि गुण गाया है इस दुनिया के। क्यों मन बंदे करे गुमान, कोई न आए तेरे काम, अजब तमाशे हैं इस दुनिया के। मेला लगाया प्रभु ने, तू खड़ा करे रघुवारी। मेला तू मेला तेरे, तू बना रहे दरबारी। एहसान किया जिसने तुम पर, तुम्हें बनाया है इस दुनिया के। क्यों मन बंदे करे गुमान, कोई न आए तेरे काम, अजब तमाशे हैं इस दुनिया के। लागी लगन है हरि से, मैंने छोड़ी है दुनियादारी। माया की उठी बदरिया, जो आसमान में कारी। क्रोध किया पाप किया, सतीश ढिग आया है इस दुनिया
अजब तमाशे हैं इस दुनिया के। क्यों मन बंदे करे गुमान, कोई न आए तेरे काम। अजब तमाशे हैं इस दुनिया के। क्यों मन बंदे करे गुमान, कोई न आए तेरे काम। अजब तमाशे हैं